नमस्कार दोस्तों। आज आपको एक दवा के बारे में बताने जा रहे हैं, जस्टिसिया एडातोड़ा। जस्टिसिया एडातोड़ा जो है एक ऐसी दवा है कि अगर इस दवा को खांसी में नियमित दिया जाए तो खांसी से कभी कोई आदमी मरेगा नहीं। ये दवा, इस दवा के बारे में ऐसी बात लिखी गई है। हम इसका डिटेल बता रहे हैं। इसको हिंदी में अड़ूसा बोलते हैं। ये विशिष्ट भारतीय औषधियों में से एक है। प्रायः हर प्रकार की खांसी के रोग में वैद्य की चिकित्सा और घरेलू चिकित्सा इसकी छाल व पत्ता बहुतेरे ग्रस्त व्यवहार करते हैं। बासक अथवा बासक सिरप नाम का एक पेटेंट औषधि खांसी रोग के लिए अब भी बहुतेरे व्यवहार कर रहे हैं। जल में कोई दोष हो जाने पर इसके पत्तों को जल में डालकर उबालने से रोग उत्पादक जीवाणु नष्ट हो जाते हैं। अड़ूसा की सूखी पत्तियां हुक्के की चीलम में रखकर हुक्का पीने से सांस का खिंचाव बहुत घट जाता है। सूखी छाल का विचूर्ण 10-12 ग्रेन की मात्रा में शहद के साथ सेवन करने से पुराने ब्रांकाइटिस व श्वास कष्ट में सफलता से कफ निकल जाता है। अड़ूसा की छाल व पत्ता उबालकर उसके काढ़े का सेक देने पर वात का दर्द व शोथ घटता है। रक्तहीन दशा के शोथ में इसके पत्ते का रस देसी चिकित्सक गण व्यवहार करते हैं। मूल चूर्ण मलेरिया में व्यवहार किया जाता है। पत्ते के रस से उदरामय रक्तिसार और पत्तों के काढ़ा से ज्वर की अदम्य प्यास दूर होती है। एलोपैथिक में यह कफ निस्मारक आक्षेप दूर करने व रसायन के रूप में व्यवहृत होता है। होम्योपैथिक मत से इस दवा की अभी भी स्वस्थ शरीर पर परीक्षा नहीं हुई है, किंतु वह न होने पर भी यह जो हर प्रकार के श्वास यंत्र के रोग की उत्कृष्ट औषधि है, इसमें कोई संदेह नहीं है। सर्दी, खांसी, ब्रांकाइटिस, न्यूमोनिया, थाइसिस की प्रथमावस्था में, रक्त पित्त, ज्वर, स्वरभंग, इन्फ्लुएंजा के बाद की खांसी में, हर साल जाड़े में होने वाली खांसी इत्यादि में इससे विशेष फायदा होगा। शिशुओं की हुपिंग खांसी में, जहां पर खांसते खांसते मानो शिशु का दम अटक जाता है, शरीर मानो कड़ा सा हो जाता है, शरीर का रंग नीला रंग धारण करता है, कै होती है, वहां पर इसका व्यवहार करना चाहिए। उक्त रोग में एंटीमटाड की तरह छाती में मानो सर्दी भरी पड़ी है, गले में धड़धड़ शब्द होता है, किंतु खांसने पर मामूली सर्दी निकलती है। यह लक्षण रहने पर निश्चित ही फायदा होगा। इसका रोगी थोड़े में ही गुस्सा हो जाता है, मिजाज अच्छा नहीं रहता। ये इसके रोगी के खास लक्षण है। इसका मदर टिंचर 3री, 6वीं या 30वीं शक्ति प्रयोग करनी चाहिए। इसके साथ ही हम आपको एक दवा और बता दें, जस्टिसिया रूब्रम के बारे में। यह भी अड़ूसा ही है। ये लाल अड़ूसा है। इसका हिंदी नाम लाल अड़ूसा है। यह कुछ दुष्प्राप्य है, मुश्किल से मिलती है। इसका फूल घने लाल रंग का होता है। सफ़ेद अड़ूसा की मुकाबले लाल अड़ूसा अधिक गुणदायक है। स्वर्गीय डॉक्टर R.L. दत्त महाशय ने ये बात कही। खांसी में अथवा खांसी के साथ खून निकलने में सफ़ेद अड़ूसा व्यवहार होने पर भी, जहां पर थाइसिस में बहुत अधिक परिमाण में खून निकलता है, रक्त की कै होती है, हेपेटाइटिस रोग में यह निश्चित रूप से फलदायक औषधि है। तो जब जस्टिसिया एडातोड़ा 19 लग रही हो तो जस्टिसिया रूब्रम खांसी में भी ट्राई की जा सकती है। और ख़ास करके जिसको खांसी में मुंह से खून भी आ रहा है बलगम के साथ, या खून की उल्टी हो रही है, थाइसिस रोग है, तो इस दवा से निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। इसका भी मदर टिंचर या छोटी पोटेंसी यूज़ करनी चाहिए, नीचे की पोटेंसी यूज़ करनी चाहिए। तो दोस्तों, मैंने आज आपको इसीलिए बता दिया जस्टिसिया के बारे में कि होम्योपैथी में बहुत महत्वपूर्ण दवाई है और सभी पैथी में इसको यूज़ करते हैं, आयुर्वेदिक में भी और एलोपैथिक में भी। तो जस्टिसिया को ध्यान में रखें और इसके लक्षण अनुसार कष्ट होने पर इसको प्रयोग करें। शुभकामनाओं के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।